What's up, guys? Hope you're doing great. Let us solve this problem. So, using van der Waals equation of state, find the minimum in PV peak of 1 mole of O2 at 0 degrees Celsius. Given A as 1.362 liter square atm per mole square, and B as 0.032 liter per mole. So, हमें निकालना क्या है? हमें ये curve जो है, this is curve having PV and P. We need to find the minimum of this curve for 1 mole of O2 at a certain temperature, which is this temperature. So for this, you should know the van der Waals equation. So what is it? So let me write for you. So it is nothing but P plus A square N square by V square into V minus NV is equal to NRT, right? Now what is given over here? That n is 1 mole, so for 1 mole, right? So n ko substitute karte hue, what do we get? So it is P plus A square by V square into V minus B is equal to RT. Now we will write this in terms of P. So P comes out to be RT n in the 1, right? So RT upon V minus NB, RT upon, ye idhar niche gaya, RT upon V minus NB, aur ye jo term hai A square n square, wo minus ho jayega, right? पहले नीचे गया और फिर इधर गया. आई होप यू गाइस अंडरस्टूड. नो लेट राइट दिस. सो बेसिकली इट विल बी पी इज इक्वल टू आर टी अपॉन वी माइनस बी माइनस ए अपॉन वी स्क्वेयर एंड लेट वॉल्यूम मिनिमम बी वी एम. सो वी नीड टू फाइंड द मिनिमम पी वी पी का ना. दैट इज वेन द वॉल्यूम इज लेस, राइट? पी वी रिस्पेक्ट टू पी. तो यहाँ पे पी इधर पी है. द टर्म इज द वॉल्यूम. दिस टर्म इज द This is the factor which is, affecting the curve. So, lesser the volume, lesser the curve, minimum, the more lesser this curve will be with respect to P, right? So, we need to find the minimum volume. So, yes, you got this. Now, for any curve, you might have read that any curve, this is the question of maths actually. Ye y, suppose ye y hai, ye x hai. So, you know, whenever dy by dx, what is dy by dx, the slope. So, any curve, ऐसा कोई curve है, the minima and the maxima, they always have one thing common. What? How do we know curve that this curve ends over here? This is the minimum point. How do we know this is the maximum point? You can clearly see, at the minimum point, if you draw a tangent, it is always, let me draw a tangent in different color. So whenever you draw a tangent to that point, tangent or to the slope, it is always zero. जीरो मतलब क्या? लाइन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस. तो डी वाई बाई डी एक्स ऑफ एनी मिनिमा और मैक्सिमा इज जीरो, राइट? सो वी नीड टू फाइंड द मिनिमम ऑफ दिस कर्व. दिस वे बी इज द कर्व, सम वर्ड कर्व, आई डोंट नो कर्व कैसा रहेगा, आई थिंक ऐसा कर्व रहेगा या ऐसा रहेगा कुछ भी. सो मिनिमम पॉइंट का क्या होगा? सो मिनिमम पॉइंट का ये जो दिस स्लोप है वो जीरो होगा. बट दिस स्लोप ऑफ दिस कर्व इट इज नथिंग बट डो पी वी बाई डो पी, राइट? डो पी वी बाय डो पी is zero. Yeah, why d? Because ye dy by dx hai, toh ye y pv hai aur ye x hi hai. So you can see, haan, dou pv by dou p is zero. So this concept you should know. Only after this concept only you can solve the question. Now it's complete match. Let me help you out on all the steps. Even I do the same thing, there's no other method. Just simply follow the steps now. So humne abhi filhal toh van der Waals equation likha. Usko in terms of pressure mein likha, toh ye aaya in terms of p. So this is equation 1. Mark it as equation 1. Now, dou PV by M by dou P, what will be this? So, whenever it is, you know, this is also a maths ka ek formula hai. If you have what is d of xy, UV rule, right? What is d of UV? So, UD plus DDU, see, this will be x dy plus y dx, chain rule, right? So, wahi hai, this is chain rule. But, abhi isme cheez kya hai? Ye to d dou PV by M ka hai, but dou PV M by dou P hai. There's something as a denominator. So let us solve this dou PVM first. So what is dou PVM? Nothing. It will be P into dou PM plus VM into dou P, right? Simple, nah? Chain rule. So P dou VM, this is dou plus VM dou P. Now this we are dividing by dou P. So if we divide by dou P, so ye cut ho jayega. So this will be VM and yahan pe dou P aa jayega. So this cut. So you can see this is Vm, Vm, Vm plus P times dou Vm by dou P, P times dou Vm by dou P. Got the point?
नाउ दिस इज नथिंग बट वी एम प्लस पी अपॉन डो बी डो एम, नीचे लिखे गए डिनोमिनेटर, सिंपल मैथ्स, वाइल्ड मैनिपुलेशन आई टेल यू लेटर बिकॉज वी नो द इक्वेशन ऑफ पी. सो वी नो द इक्वेशन ऑफ पी इन टर्म्स ऑफ वी एम, सो यू इजिली फाइंड डो पी डो वी एम. सो अभी इज अ मैथ्स ही है, सो यू नो हाउ टू डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू डो वी एम. सो दिस इज माइनस आर टी अपॉन वी एम माइनस बी स्क्वेयर, राइट, और वन अपॉन एक्स फॉर्म में वन अपॉन वी एम का होता है, वन अपॉन वी एम का होगा माइनस वन बाई वी स्क्वेयर, सो वही हुआ प्लस टू ए बाई वी वी एम क्यूब, कैसे यू नो पावर माइनस टू है, सो माइनस टू होगा तो वट वट इज द फॉर्मूला, यू नो दैट माइनस एन प्लस वन अपॉन एन प्लस वन वही. सो यस आई होप इट आई गाइस गाइस नो इट इज इफ द इट इज वन अपॉन एक्स स्क्वेयर, फाइव इज वन अपॉन एक्स स्क्वेयर, सो इट इज डी वाई बाई डी एक्स, नथिंग बट दिस इज एक्स एक्स टू माइनस टू. सो जो भी एक्सपोनेंट होगा तो ये एक्सपोनेंट लिख लो उसका, यू नो वट एवर द एक्सपोनेंट, जस्ट राइट इट लाइक दिस. सो माइनस टू एक्स, नाउ दिस एक्सपोनेंट इज सेम एज ओवर हियर, राइट, एंड नाउ द एक्सपोनेंट विल बी नथिंग बट माइनस वन मोर, सो इट विल बी माइनस टू एक्स माइनस टू माइनस वन माइनस थ्री विच इज माइनस टू बाई एक्स क्यूब. सो वन अपॉन एक्स स्क्वायर का माइनस टू बाई एक्स क्यूब, एक्स वन बाई एक्स का माइनस वन बाई एक्स स्क्वायर, ऐसी याद है, यू नो द फॉर्मूला. सो लेट मी नॉट गो दैट इन टू डीप, इतना डीप में जाने की जरूरत नहीं है, ये आपको पता है, ये आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा. सो सिंपल सी बात है, मैं आना चाहिए, लेंथी क्वेश्चन आई नो बट यू नीड टू हैव सम पेशेंस एंड सॉल्व दिस. सो यस वी गॉट दिस नाउ डो पी बाई डो वी एम, दिस इज इट, राइट. नाउ नाउ वी नीड टू फाइंड दिस टर्म, सो दिस टर्म इज ओवर हियर इक्वल टू जीरो, राइट, फॉर मिनिमम. सो डो पी वी एम बाई डो पी क्या होगा, इट इज वी एम प्लस वी एम प्लस पी अपॉन डो पी बाई डी एम, तो दिस इज वी एम प्लस पी, वॉट इज पी फ्रॉम योर आर टी अपॉन वी एम माइनस बी माइनस ए बाई वी स्क्वेयर, राइट, अपॉन दिस टर्म डो पी बाई डो वी एम जो मैंने निकाला वो इधर आ गया, सो माइनस आर टी अपॉन वी एम माइनस बी द होल स्क्वेयर प्लस टू ए बाई वी एम का क्यूब, एंड दिस इज जीरो एट मिनिमा. सो दिस अ फंक्शन ऑफ वी एम ओवर योर, यू कैन सी ऑन सॉल्विंग दिस वी एम माइनस बी कैंसल्ड, ये कैंसल होगा वी, तो यू कैन जस्ट सी, सॉरी कैंसल तो नहीं होगा, आई एम वेरी सॉरी, जस्ट सॉल्विंग ऑन दिस, यू नो इट इज जीरो, राइट, सो वेन एवर इट इज जीरो ना द बेस्ट थिंग इज दैट डिनोमिनेटर को ऊपर लेके जाओ, राइट, जीरो हो जाएगा न्यूमिनेटर रहेगा. सो ऑन सॉल्व सिंप्लीफाइंग यू गेट दिस इक्वेशन, दिस इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन वी वी एम, सो वी एम स्क्वायर, सो इट विल हैव, इट विल हैव टू रूट्स, सो वी गेट टू रूट्स एज 0.0185 एंड 0.0158. सो द फर्स्ट सोल्यूशन यील्ड्स पी एंड यील्ड्स नेगेटिव पी, सो हाउ डू वी गेट दैट, सो हाउ डू वी गेट दैट, सिंपल, जो भी वी एम का वैल्यू है पुट इट ओवर योर, गेट द वैल्यू ऑफ पी, सो चेक भी करना पड़ता है क्या वैल्यू है. सो पी पहले नेगेटिव है एंड यू नो प्रेशर कांट बी नेगेटिव, सो सीधी बात है सेकेंड विल बी द सेकेंड वैल्यू ऑफ वी एम विल बी द आंसर, एंड येस दैट विल ऑफकोर्स यील्ड पॉजिटिव प्रेशर एंड दैट प्रेशर कम्स आउट टू बी 166 atm. सो दैट इज द पॉइंट, सो यह जो ग्राफ जो मिनिमा है करस्पॉन्डिंग पॉइंट इधर दिस पॉइंट इज 166 atm. सो होप यू गाइस अंडरस्टूड दिस वीडियो, थैंक्स फॉर वॉचिंग.